हे वो सब गाइस, दिस इज टीके। तो आज हम जानेंगे कि जो हमारे सामने की साइड से जो खड़खड़ाहट की आवाज़ आती है वो किन चीज़ों की वजह से आती है। तो सबसे पहले जो है वो हमारा स्टेबलाइजर रॉड रहता है, उसका लिंक रॉड जो ये रहता है उसकी वजह से जो ये ख़राब हो जाता है, तो उसकी वजह से आता है। और यहाँ पर जो है हमारा लोअर आर्म का जो बॉल जॉइंट रहता है और वो जो बुशेस वगैरह रहते हैं लोअर आर्म के, उसकी वजह से भी आ सकता है। और ये हमारा सस्पेंशन है, इसके ऊपर जो यहाँ पर जो माउंटिंग लगी रहती है उसका भी बुश रहता है, वो भी ख़राब हो जाता है, तो उसकी वजह से भी वो खड़खड़ाहट की आवाज़ आ सकती है। और आपको मैं दिखाता हूँ, ये जो आप देख सकते हो यहाँ पर स्टेबलाइजर रॉड लगी हुई है, नीचे स्टेबलाइजर बार, उसके अंदर जो रहता है वो एक बुश रहता है। वो बुश खराब होने की वजह से भी वो खड़खड़ाहट की आवाज़ आती है। और ये हमारा स्टेयरिंग रॉड रहता है, उसके एंड एंड जो रहते हैं वहाँ पर भी बॉल जॉइंट लगा रहता है, वो भी खराब हो जाता है। और ये इसके अंदर भी एक बुश लगा रहता है अंदर की साइड, उसकी वजह से भी आवाज़ आ सकती है।